अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे। आज मेरी सिस्टर बनाने जा रही हैं बड़ी मज़े की चटपटी ताज़ी मछली फ़िश। तो ये हमारे पास फ़िश के पीसीज हैं और ये सिर्फ़ एक बोन वाली फ़िश है, जिसके सिर्फ़ एक बोन होता है मिडल में। तो इसको 2 घंटे के लिए हमने सिरके में और नमक में मैरिनेट किया था, विनेगर और सॉल्ट में, और आफ्टर 2 आवर्स इसको वॉश कर लिया है और अब इसको मैरिनेट करेंगे। अब मेरी सिस्टर जो है वो फ़िश के बीच में कट लगा रही हैं, जैसे हम चिकन में लगाते हैं, ताकि मैरिनेशन अच्छी तरह से फ़िश के अंदर जाए। ओके, तो अब हम जाएंगे, एक डिब्बे में डालेंगे नमक। कितना? अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट, क्योंकि फिश में ऑलरेडी नमक होता है तो बहुत ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। आप पहले टेस्ट कर लें। ओके, और अब इसमें ये क्रश चिलीज़ तकरीबन 2 चम्मच। 2 चम्मच क्रश चिली गई, सॉल्ट गया। अब रेड चिली पाउडर आएगा, हाफ टी स्पून। हाफ टी स्पून रेड चिली पाउडर। गरम मसाला मिक्स 1 टीस्पून। गरम मसाला मिक्स पाउडर 1 चम्मच। हल्दी हाफ टी स्पून, जस्ट उसको कलर देने के लिए। ओके, हल्दी यानी टर्मरिक पाउडर हाफ टी स्पून। अब आएगा पेपरिका पाउडर यानी टमाटर पाउडर हाफ टी स्पून। अब हम डालेंगे ये फिश मसाला। ये है शान का है फ्राइड फिश, और ये हाफ पैकेट ही डालिएगा। हाफ पैकेट। ये कितने ग्राम का पैकेट है? ये 50 ग्राम है, तो लाइक 25 ग्राम आपने यूज़ कर लिया फ्राइड फ़िश वाला। और जैसे मेरी सिस्टर कह रही हैं कि उसमें वैसे ही सॉल्ट होता है, तो इसलिए मसाले में भी सॉल्ट है, इसलिए हमने कम सॉल्ट डाला है। अब हम इस सारे स्पाइसेस को मिक्स करेंगे और इसमें जाएगा अब ग्राम फ्लावर, बेसन, तकरीबन आज से अबाउट 500 ml, 2 cups of 250 ml। I think हो गया about 6 to 8 spoons of। इसका थिक सा पेस्ट बनाना है। अब बेसन डालने के बाद अब इसमें वाटर ऐड कर रही है मेरी सिस्टर। सो अब पानी डाल के इस सारे मसाले को अच्छी तरह से मिक्स कर रहे हैं। जी व्यूवर्स, तो ये बैटर रेडी हो गया। इसकी थिकनेस इतनी होनी चाहिए। अब इसमें ऐड करने जा रहे हैं लेमन जूस, तकरीबन 2 टेबलस्पून। और चिलीज़ आप टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। क्रश चिली हमने 1 स्पून और ऐड की थी, क्योंकि अगर आप तेज़ मिर्च खाते हैं तो अपने हिसाब से आप उसको अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट एडजस्ट कर सकते हैं। अब फिश को इसमें कर ओके, अब हम क्या कर रहे हैं? फिश को मैरिनेट करेंगे, इस मसाले के अंदर अच्छी तरह से कोट करेंगे। जब जो फिश के एक पीस उठा के उसको अच्छी तरह से इस मसाले के अंदर लगाना है और बैटर थिक रखना है, क्योंकि इसको ओवरनाइट मैरिनेट करना है तो फिश अपना पानी भी छोड़ती है, तो बैटर ऑटोमेटिकली वो खुद ही थोड़ा पतला हो जाएगा। ओके, तो ये टिप भी है कि आप उसको बैटर को थिक रखें, क्योंकि फ़िश का पानी भी उसको थिन कर देता है। तो अब अच्छी तरह से इसको मैरिनेट करेंगे हम। अब इसको ओवरनाइट मैरिनेट करेंगे और फिर उसके बाद उसको फ्राई करेंगे। बस ये हमारी फ़िश रेडी है। वैसे ये जो हमने फ़िश को मैरिनेट किया था, इसको पूरी रात मैरिनेट करके रखा था मेरी सिस्टर ने। अब मैं इसको फ्राई करने जा रही हूँ। तो यहाँ मेरे पास हाफ़ कप ऑयल है पैन में, और ये तेल गरम हो रहा है। और यहाँ पे बस मैं अपने फ़िश को थोड़ा सा मसाला मिक्स करके, अब इसको मेक श्योर के दोनों तरफ अच्छी तरह मसाला लगा हुआ है। इसको हम पैन में डालेंगे, लेकिन पहले थोड़ा तेल गरम हो जाए।
ये अब हम ऑयल में डाल के इसको फ्राई करेंगे 5 मिनट्स फ्रॉम ईच साइड। जी, तो जब ये एक साइड से हो जाएगी, अब मैंने चूल्हा आहिस्ता कर दिया है, फिर हम इसको टर्न करेंगे। अब हम इसको टर्न करेंगे दूसरी साइड पे, और दूसरी साइड से भी इसको कुक करेंगे 5 मिनट तक। एक साइड टर्न करने के बाद इसकी शक्ल ऐसी हो जाएगी। अब हम इसको दूसरी साइड से भी 5 मिनट तक पकाएंगे। जी व्यूअर्स, तो मैं आपको दिखा देती हूँ, ये 5 मिनट तक बिल्कुल हल्की आंच पे, देखें दूसरी साइड से भी हो गई है, गल भी गई है अच्छे तरीके से। अब हम इसको निकालेंगे प्लेट में। जी व्यूअर्स, तो ये मज़े की मसाला फ़िश रेडी है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फीडबैक दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।